तो आज हम देखने वाले हैं इस छोटा ट्रांसफार्मर के अंदर क्या होता है और वो कैसे काम करता है। तो ये मुझको मिला है इन्वर्टर की मशीन से। तो कुछ नंबर वगैरह लिखा है। तो सबसे पहले इसके ऊपर से टेप को हटा लेते हैं, जो कि ग्रीन कलर का टेप। तो टेप हटाने के बाद देख सकते हो इसके अंदर में बहुत सारा लेयर का मेटल है। तो मेटल को हटाने में बहुत ही दिक्कत हो रहा है, तो हटाना तो पड़ेगा ही। तो सबको हटा लेते हैं मेटल को। तो सबको मैंने अभी खोल दिया। तो देख सकते हो बहुत ही मेहनत लगा इसको खोलने में। फिर इसके ऊपर और एक ग्रीन लेयर है, उसको भी हटा लिया, और एक ब्लैक है वो भी हटा लिया। तो देख सकते हो इसके अंदर कॉपर की वाइंडिंग है। तो यही इसको काम आता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब।